अगर आप दिल्ली से एक दिन के लिए स्केप लेना चाहते हो तो नीर वाटरफॉल एक परफेक्ट स्पॉट हो सकता है। ऋषिकेश के पास लोकेटेड ये जगह इतनी एक्सेसिबल है कि आप सुबह जाके शाम वापस आ सकते हो। और यहाँ का एक्चुअल एक्सपीरियंस तब स्टार्ट होता है जब आप थोड़ी सी ट्रैकिंग करते हो। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो वैसे वैसे सराउंडिंग्स चेंज होने लगते हैं, शोर कम हो जाता है और नेचर ज़्यादा फील होने लगता है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि रास्ते में ही आपको छोटे छोटे नेचुरल पूल्स मिलते हैं जिसमें वाटरफॉल का पानी फ्लो होके आता है। और ऑनेस्टली मन करता है यहीं रुक जाने को। और जब आप मेन वाटरफॉल तक पहुंचते हो तो जो फील आता है ना वो वर्ड्स में एक्सप्लेन करना मुश्किल है। ठंडा पानी, फ्रेश हवा, एकदम पीसफुल वाइब। कुछ लोग यहाँ नहाने आते हैं और कुछ बस साइड में बैठ के नेचर एंजॉय करते हैं। और अगर आप थोड़ा और एक्सप्लोर करो तो ऊपर एक ओपन एरिया मिलता है जहाँ से व्यू और भी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। कभी कभी हमें लंबी ट्रिप नहीं चाहिए होती, बस एक सही जगह चाहिए होती है जो थोड़ी देर के लिए ही सही पर सब कुछ रिसेट कर देती है।